अभय एंड मीरा एंड छायाकरण जमील भाई एंड बरखा दे ऑल सपोर्टेड मी एंड बट ऑब्वियस समीर एंड लॉट ऑफ अदर पीपल राहुल एंड मानसी तरुण Yeah, so they all came together, and let me tell you, everybody worked in this film without any money. That was very important. Yeah. That was very important. And I especially want to thank today people who have actually understood, and they have come to cover this, because this is the first press conference where I see very very limited media. But trust me, main dil se bol raha hu ye baat. जो लोग आए हैं वो लोग इस चीज को इतनी इज्जत दे रहे हैं, इसके लिए धन्यवाद. थैंक यू सो मच. एंड आई विल ऑलवेज रिमेंबर दिस फेसेस हु हैव कम फ्रॉम द मीडिया एंड विल ऑलवेज ऑलवेज बी ग्रेटफुल टू दिस फाइव पीपल हु आर हियर. एंड शिल्पी, आई एम ग्रेटफुल टू यू बिकॉज यू आर अ सिंसियर, यू डू अ वेरी वेरी सिंसियर एंड ग्रेट एफर्ट फॉर ईच एंड एवरीथिंग यू डू. थैंक यू फॉर मेकिंग सफेद एंड रीच वेयर इट इज. थैंक यू. Thank you very much. That was very beautifully said. But before I call this moment in front of you, like I think, you know, more than the cast of the movie, this plays a very important role. Look, a director can write, and you know, you can have a producer, you can direct, you can write. But if the kirdar is not very, like if they cannot do the kirdar properly, then the whole movie goes to the. So I think this woman, before I call on the stage, see her eyes talks everything. She her opening scene, you know, when I was watching this documentary, and you know, he sent me a link, the first shot of Kali Ma, you know, and when she's wearing a white sari, your first short film movie, I think it was very heart touching. I could relate to her emotions. I think she's a fab job. I think, you know, this, the whole expressions and everything what she delivered, I think it's beyond expectation. So without wasting any time, I will call Meera Chopra over here. The most gorgeous, very ambitious, and a very, very beautiful and talented actress. Now, tell me one thing, you know, when this Sandeep offered you this movie, which was not, because a lot of people want a commercial movie. They want you to do a commercial movie, which is a very high budgeted and the kind of background you come from, and obviously you must be having a restrictions when you were reading the script. What was going on, and how could you relate? Did you do the research on this? Did you do your homework? You did your workshop? Then how can you, were you so perfect and talented on this movie? मैं इस question का answer 5 minute बाद दूँगी. Okay. Right now I'm in a very different mood because we just did an interview 5 minutes back और सलमान ने एक बात बोली जो मैं अभी तक I'm not able to get over that कि हम लोग अधूरे हैं. और जब कोई इंसान एक ऐसा वर्ड बोल देता है कि we are incomplete, I feel this is just so wrong because हम सबको भगवान ने पैदा किया है, हम सबको उन्होंने जिंदगी दी है, और किसी को भी ये सोचना नहीं चाहिए कि दे आर इनकम्प्लीट एंड दे आर अधूरा. वी ऑल आर कम्प्लीट इन आर ओन सेंस, सो नोबडी शुड इवन थिंक दैट कि वो लोग अधूरे पैदा हुए हैं. बट आई कैन अंडरस्टैंड व्हेन सलमा एंड व्हेन एवरीबडी ऑफ देम दे थिंक दैट दे आर इनकम्प्लीट बिकॉज हम लोगों ने उनको ऐसा फील कराया है. मैं ऑफ टॉपिक चली हूँ दो मिनट के लिए. तीन चार दिन पहले एक इंसिडेंट हुआ था जिससे हमारी पूरी सफेद की टीम बहुत अफेक्ट हुई थी. पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट में एक जज ने एक सेम सेक्स की पेटिशन को उठा के फेंक दिया था और बोला था कि मैं ये इमोरल चीज़ें सुनने के लिए यहाँ पे नहीं आया. और हम सबने उसके बारे में ट्वीट किया था, और जब मैंने ट्वीट किया था तो मेरे को ना कुछ कमेंट्स आए थे, एंड दोज कमेंट्स हैड वर्ड्स लाइक फैगट्स, मीठा, गुड़, छक्का, और ये लोग नॉर्मल नहीं हैं. सो यू नो वी हैव बिकम सो इनसेंसिटिव एंड सो बदतमीज टू गिव वर्ड्स लाइक दीज टू सर्टेन सेक्शन ऑफ सोसाइटी. आप लोगों ने क्या हमें कोई वर्ड्स दिए हैं ऐसे? आप लोगों ने हमें इन लोगों के अंदर कितना गुस्सा होना चाहिए, क्योंकि हम उनको यूजुअली इन शब्दों से बुलाते हैं.
बट दे हैव नॉट गिवन अस एनी सच वर्ड्स. सो यहीं पे क्लियर हो जाता है कि दीज पीपल आर सच ब्यूटीफुल सोल. और फिर हम बात करते हैं नॉर्मल की, ये लोग नॉर्मल नहीं है. नॉर्मल कौन है? हम लोग नॉर्मल है. मैं कितने नॉर्मल लोगों को देखती हूँ जो दो तीन शादियाँ कर लेते और तब भी खुश नहीं रहते. मैं कितने नॉर्मल लोगों को देखती हूँ जो अपने माँ बाप को छोड़ के उनका मुँह नहीं देखते. मैं कितने नॉर्मल लोगों को देखती हूँ जो सारी रात रफ पार्टी करते हैं और सारा दिन सोते हैं. वो लोग नॉर्मल है. सो मेरे को इस टाइम थोड़ा गुस्सा आया हुआ है कि हाउ हैव यू लेट दिस हैपन दैट अ सर्टेन सेक्शन ऑफ सोसाइटी इज लिविंग लाइक दैट. और सफेद इज जस्ट एन एफर्ट टू मेक देम फील वॉन्टेड, टू मेक देम फील इक्वल एंड टू मेक देम फील कम्फर्टेबल एंड लव दैट दे आर ऑल्सो लाइक अस, दे आर अस. सो ये जो इनडिफरेंस और इनइक्वालिटी है ना, ये सीरियसली खत्म होनी चाहिए. संदीप ने एक एफर्ट लिया है, नहीं लेते लोग. जैसे उन्होंने बोला, लोग सपोर्ट ही नहीं करते ऐसी चीज़ों को. बट आई थिंक हाई टाइम हमें करना चाहिए. 21st century एवरीबडी शुड लिव इक्वली, एवरीबडी. आपका क्या क्वेश्चन था? सॉरी, I'll come to that later on. But adding to this, you know, I want to represent all of you over here, ma'am. I would like to tell you something. Our strength has never come lifting the weight in the gym. Our strength has come within our own self whenever our life has knocked us down. Okay? And for me, life is not qualified by fluent English or a rich lifestyle or a branded clothes. Life is measured by the numbers of people smile after hearing our name. So I believe in that, क्योंकि जब कुछ होता है, कुछ सुगन होता है, तो हम ही लोगों को बुलाते हैं दुआ देने के लिए, हम ही लोगों से दुआएं देते हैं. तो I think so. हम different नहीं है, आप सब different हैं. Isn't it, Mama? We all are very beautiful. मैं इन सब का दिल निकालूं, आप सब का दिल निकालूं और एक पैलेट पे रखूं और मैं बताऊं किसका दिल कौन सा है, तो I think इसका जवाब किसी के पास नहीं होगा. So I think it's very emotional. But now I'm going to call someone else. Was a very cute. I think that जब वो उनके मम्मी के पेट के अंदर होंगे तो उन्होंने मम्मा ने क्या खाया होगा, I don't know. क्या खाया था आपने जब आपके पेट में आपका बेटा था? Okay, he's a very cutest guy, very sweet. जो मैं सोच भी, मैं कल्पना भी नहीं कर सकता हूँ कि वो इतना strong character, इतनी beautifully अदा कर सकता है. It was not an easy job to play someone whom you are not, okay? बहुत भारी भरकम ऐड किए हैं जब ये इंडस्ट्री में, इन्होंने तहलका मचा दिया. इनफैक्ट मेरे बहुत क्लोज दोस्त हैं अमित खन्ना, जब इनकी पिक्चर उन्होंने खींची थी तो बाबा पूरे गे वर्ल्ड, स्ट्रेट नहीं, पूरे गे वर्ल्ड में सेंसेशन हो गया था कि भैया इनकी लड़का है कौन, यू नो, कर्ली हेयर, वेरी हाई फैशन गाय, प्रिंस ऑफ द गॉडेस, ही केम फ्रॉम आई फ्रॉम व्हिच एंगल, फ्रॉम व्हिच स्पीशीज ऑफ द अर्थ ही केम ओवर हियर. एंड obviously सारी क्वीन्स एंड लाइन मारा ही होगा इंडस्ट्री में, सब हम ही लोग तो ट्वीट करते हैं. हमारा तो बस सिंपल ना, पटे तो भैया नहीं पटे तो सही है, व्हाटएवर. सो मैं बहुत टाइम नहीं वेस्ट करूंगा, मैं बोलना चाहूंगा वन ऑफ द मोस्ट स्वीटेस्ट ह्यूमन बीइंग. उनकी मम्मी ने उनको इतनी अच्छी अपब्रिंगिंग दी, मेरे को आज भी याद है, वो मेरे को स्वरूप भैया का मिले थे, उन्होंने मेरे पैर छुए थे और उन्होंने बोला था मेरे से कि यू आर वेरी गॉर्जियस, वेरी प्रिटी. तब से मेरा वो बेटे की तरह हो गया, तो वो तो दिमाग से निकल ही गया वो सिस्टम. बट आई वुड लाइक टू कॉल हिम द वेरी टैलेंटेड, हु इज गोना हैव अ ब्राइट फ्यूचर. इनफैक्ट मैंने उनको मैसेज भी किया था कि आई थिंक यू वोट टू गेट अ नेशनल अवार्ड फॉर दिस. आई थिंक अबे कम ओवर हियर एंड दिस इज नॉट यू, दिस इज योर डीएनए इनसाइड योर मदर दैट इज सो ब्यूटीफुल, सो हंबल. बहुत ज्यादा बात कर दिया मैंने तुम्हारी. आई First of all, thank you so much, everyone. भाई थोड़ा नीचे घूम के बैठना भाई. And sir, आपको शायद बोल रहे हैं. हाँ, नीचे थोड़ा आप नीचे हो के. पढ़ाती है ऊपर आने की ही करना है, नीचे जाने की नहीं. किसी के लिए अगर नीचे गए तो भी ऊपर आए. But anyways, thank you so much. आप लोगों को देख के इतनी खुशी मिल रही है कि ये सफ़ेद जो है, जो हमारा था, वो लोगों तक पहुंच रहा है. एंड थैंक यू सो मच रोहित सर फॉर फर्स्ट ऑफ ऑल इंस्पायरिंग अस विद योर स्टोरी. एंड आई थिंक जो लोग मेरे लेफ्ट में बैठे हैं,
I'm sorry to the right ones, but the left में बैठे I think they are the most courageous people I've ever seen. और रोज निकलना अपना सर उठा के और दुनिया से लड़ते हुए I think वो काबिल तारीफ बात है. तो एक बार खुद के लिए आप जरूर सुबह उठ के तालियां बजाएं कीजिए कि हाँ यू आर ब्रिंगिंग द चेंज और आप एक चेंज का हिस्सा हैं और साथ ही साथ अब मैं भी हूँ. और दिस ब्रिंग्स मी टू अ वेरी कॉमन क्वेश्चन जो लोग मुझसे पूछते हैं कि हमें क्यों सफ़ेद, मतलब सफ़ेद क्यों पहला काम और पहली फिल्म. तो ये फिल्म तो हमने देखी ली है जो ZEE5 पे आ गई है एंड जो वंडरफुली टैलेंटेड समीर अली माई ब्रदर जो आपने डॉक्यूमेंट्री डायरेक्ट की है वो मेरे क्यों के सारे जवाब दे देता है. बिकॉज अगर आज के टाइम में अगर कोई ये इंसान सोच रहा है दैट दे आर नॉट अ पार्ट ऑफ दिस सोसाइटी एंड दे चूज टू डाई ओवर लिविंग, आई थिंक वी हैव फेल्ड मोर देन एनीवन. एंड एज सर वी वर डिस्कसिंग सर आल्सो सेड यस्टरडे, आई थिंक वी आर द वंस हु हैव मर्डर्ड देम एंड वी शुड बी पनिश्ड. So that's the mindset and that's the thinking and that's what I live by, to treat everyone equally, which brings me to Salma. Salma, आपके बिना सफ़ेद हो ही नहीं सकता था. अगर सफ़ेद हो भी जाता तो मैं चांदी नहीं हो सकता था. तो चांदी जितना आपसे प्यार करता है उतना शायद आप कोई भी नहीं करता होगा. बिकॉज अगर आप ना होते, आपने मेरे साथ वक्त ना बिताया होता. देखिए जब हम मिलते हैं एक दूसरे के साथ बैठते हैं तो पहली मुलाकात में खुशी की बातें तो सभी भूल देते हैं, लेकिन किसी के साथ और स्पेशली सलमा जिनकी एक बहुत ही स्टोरी है, बैक स्टोरी है जो कि बहुत ही सॉरी बट सैडनिंग है, जिसको मैं खुशी में ऑफकोर्स बदलना चाहूँगा जो मैंने सफेद के थ्रू कोशिश की. बट पहली बार मिलने में खुशी की बात तो सभी करते थे लेकिन अपने दुख की बात कोई नहीं शेयर करता है. और वो उन्होंने अपना दिल मेरे लिए खोला और ऐसा खोला कि मैं खुद ही खुल गया फिल्म में और अच्छे से उसको निभा पाया. तो थैंक यू सो मच सलमा. एंड मेरे जो दो अनमोल रतन मेरे राइट पे खड़े, आई थिंक आई एम नथिंग विदाउट यू ऑल. सफ़ेद वॉज नथिंग विदाउट यू ऑल. अगर आप काली नहीं होते सर, आप ना होते, नथिंग कुछ भी ना था. एंड बस यही बोलना चाहूँगा एंड में कि ये जो भेदभाव की रीत है ना वो बहुत पुरानी हो गई है. अब थोड़ा नई रीतों को आगे बढ़ाते हैं और ये पुरानी वाली रीत छोड़ देते हैं ताकि आगे जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है हम सब की, इट्स हाई टाइम टू अंडरस्टैंड ईच अदर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो वो निभाते हैं अच्छे से. एंड लेट्स लीव द डिफरेंशिएशन ऑफ पीपल ऑन द बेसिस ऑफ हाउ दे ड्रेस, लेट्स लीव इट. थैंक यू. थैंक यू सो मच फॉर ब्यूटीफुल. बट I also want to thank each every spot dada, आपका जो भी मेकअप मैन होगा, डिजाइनर्स होंगे, एक एक पर्सन जिन्होंने आप ये किरदार निभाया, उनकी हेल्प करी सफेद के लिए, इतना खूबसूरत सब्जेक्ट दिया है हमारी इंडस्ट्री को, मैं तहे दिल से उनका शुक्रिया अदा करूंगा. और इससे पहले कि मैं एक और शख्स को बुलाऊं, इनके बारे में एक शायरी में बोलना चाहूंगा कि इनका कहना है कि मुझसे नफरत करना है तो इरादों को मजबूत रखो, मुझसे नफरत करना है तो इरादों को मजबूत रखो, जरा सी चूक हो गई तो मुझसे मोहब्बत हो जाएगी. इनके बारे में इनकी जब मैं डॉक्यूमेंट्री देख रहा था, कुछ बातें इन्होंने कही जो मेरे को समझ में आई, कुछ बातें इन्होंने कही जो मेरे को समझ में नहीं आई. क्योंकि मैं सोचता हूँ कि जिस फैमिली को मैं बिलोंग करता हूँ, यू नो आई हैव कम फ्रॉम वेरी लिटरेचर बैकग्राउंड एंड मैंने जिंदगी हमेशा अपने शर्तों के हिसाब से जी है. मैंने आई हैव लिव्ड माय लाइफ विद माय टर्म्स विद माय कंडीशन. सुसाइड एक ऐसा सब्जेक्ट है जो हम सबके दिमाग में आता है, यू नो एनीवे हम इतना डिप्रेशन में हो जाते हैं. मैं बहुत प्राउडली कहता हूँ कि हमारे जो लोग ऐसा आई एम अ बाइपोलर, ओके आई एम अ बाइपोलर एंड लोग सोचते व्हाट इज बाइपोलैरिटी ऑल अबाउट, इस लोग से कहते हैं कि बट पीपल डोंट नो इट्स अ मूड डिसऑर्डर, इट डजंट मीन. तो हर इंसान को उनकी खुशी पता है कि उनकी खुशी क्या है, उनका गम क्या है. अगर आप अपनी खुशियों को डिस्कवर कर लें कि आपको किसमें सुकून मिलता है तो आई थिंक सुसाइड नाम का वर्ड आपके दिमाग पर आपके जहन में नहीं आएगा. तो मैं सलमा को बुलाना चाहूंगा. सलमा, आई वुड लाइक यू टू कम ओवर हियर. यू आर बोल्ड, यू आर ब्यूटीफुल, आप बहुत खूबसूरत हैं, आपको भगवान ने बहुत खूबसूरत बनाया है. तो
थोड़ा आपकी जर्नी हमने देखी वहाँ पे, जो आपने बोला अपने बारे में, मे बी मेरे को पता है जिस शहर से आप आती है, क्योंकि मैं भी पैदा मैं इलाहाबाद में हुआ हूँ, brought up, I have brought up in Mussoorie, I'm from a very literature, like I said, from background. I understand just family ko aap lag, aap le bahut difficult hoga, apne parents ko convince karna. Aap thoda sa brief mein apni journey ke baare mein bataiye humko, aur kya mehsoos kiya aapne jab aapne Safed dekhi, Sandeep sir ne itna beautiful subject bataya, apne journey ko dekh, aapka abhi ke saath kaisa raha, kaise, kyunki it's very tough to talk about your personal life through some stranger, but aapne bahut boldly se baat kiya, we'd like to know from you. फिर तो मैं सभी मीडिया बंधुओं का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ, यहाँ पे प्लीज कंट्रीज में आए हुए सभी व्यक्ति का मैं तह दिल से नमस्कार करती हूँ, कम्युनिटी का और संचालक महोदय का धन्यवाद करती हूँ. देखिए सफ़ेद मूवी जब से मैं बनारस से जब तक चली, तब से मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट ही नहीं. हम लोग तीन चार एक ग्रुप में सारे लोग मांगते मांगते एक घाट किनारे पहुंचे, थोड़ा सा सुकून लेने के लिए, कुछ जीवन उपार्जन के लिए हम लोग घाट मांगने जाते हैं. उसी पीरियड में मुझे कि संदीप जी बैठे थे, संदीप जी बैठे थे और मैंने कहा दो ना बाबू जी काशी में आए हो, बाबा की नगरी में आए हो, दो ना. तो उन्होंने कुछ वो कुछ सेकेंड तक उनको मैंने देखा, वो हम वो देख रहे हैं, तो उन्होंने बैठा बहुत इज्जत बहुत रिस्पेक्ट से बैठा, उससे बातें की, मेरी मेरी सोच अपनी सोच को मिलाया कि हम अलग नहीं है. तो उन्होंने कहा मूवी बनाए क्या, हमने कहा ठीक है बनाए. तो फिर एक साल बाद मैं अभय से मिली, अभय से रोई नहीं, अभय से बात किया. उस विजिट के दौरान एक साल बाद शमीर जी मिले मुझे, शमीर जी ने कहा कि हम आपके पर एक डॉक्यूमेंट्री शूट करना चाहते हैं, क्या आपकी परमिशन? हमने कहा बिल्कुल, हम अपनी डॉक्यूमेंट्री शूट कर सकते हैं. जिस फैमिली में जिस फैमिली का साथ नहीं मिला, जो माँ बाप हमारे साथ नहीं रह पाए, जो हमारा समाज हमारे साथ नहीं है, वो व्यक्ति एक मोबाइल हाथ में लेके कैमरा हाथ में लेके हमारी डॉक्यूमेंट्री शूट कर रहा है, ये बहुत बड़ी बात है हमारे लिए, बहुत गर्व की बात है. अरे अभी मेरे से अभी छत नहीं है, मेरे पाँव में ठीक से चप्पल नहीं, मेरी माँ नहीं है, मेरा फादर हो गया मेरा फादर नहीं है. इन्होंने जाने की कोशिश की और सबसे ज्यादा मुझे यकीन नहीं था कि डॉक्यूमेंट्री शूट करेंगे तो अभय कर पाएगा, नामुमकिन था कि अभी कुछ भी कर पाएगा, ट्रांसजेंडर की रोल कर पाएगा, वो नहीं कर पाएगा. वो पीड़ा वो समाज कहाँ है, इनसे प्रेरणा लीजिए, संदीप से प्रेरणा लीजिए, वो ऐसी व्यक्ति है. अरे हमें कोई नहीं पूछने आता है, हमको संदीप से पूछने आए, मूवी बनाने आए. कभी दोस्त फैमिली के साथ कभी नहीं बैठे, कभी हंसा बोला नहीं, भाई इनके साथ इसे एक फैमिली जैसा महसूस हुआ, एक दोस्त जैसा हम फील कर पाए कि प्रेम ये लोग दे रहे हैं, मोहब्बत से बात कर रहे हैं, हमसे हमारे साथ साथ चल रहे हैं. हमें तो सबने आधा छोड़ दिया, भगवान ने आधा छोड़ा, माता ने आधा छोड़ा, फादर ने आधा छोड़ा, समाज ने आधा छोड़ा, हमें कौन पूरा करेगा? मगर एक आस एक पीड़ा मिली इस सफेद से कि हम पूरी हो सकते हैं, पूरी हो जाएंगे. जब से मैंने मूवी देखा ना, अरे हिचड़ा है छक्का है माँ हूँ, रियली समाज की चीजें हैं, हम कैसे जी पाएंगे, कैसे जीवन गुजारेंगे? दिन की उजालों में हम घूमते हैं, रात के अंधेरे में हम सोते नहीं, हमें नींद नहीं आती है, हमें रोना पड़ता है वो माँ के साए के आंचल मुझे भी याद आते हैं, मेरी भी माँ होती, माँ मुझे खाना दो,
खुद को मॉम बनना पड़ता है, खुद को फादर बनना पड़ता है, खुद को रोज बनना पड़ता है। मगर मेरे लिए संदीप सर भगवान से कम नहीं है, मेरे लिए अब है, मेरे लिए समीर, मेरे लिए मीरा, मेरे लिए बरखा, ये बहुत है। ये एक याद, क्या मेरे आंसू सूख गए, रोते रोते रात अकेले में रोना, दिखी हो जाने को चलना, शर्मा। अब लगता है कि कब वो आस, वो जिंदगी कब मिलेगी, हम कहाँ रहेंगे। उन्होंने देखा होगा, मेरा घर देखा होगा, इन्होंने मेरी फैमिली देखी, मेरी फैमिली भी नहीं, मैं अकेली हूँ। मगर संदीप सर ने ये फिल्म नहीं दिया बिल्कुल कि तुम अकेले हो। उन्होंने कहा कि हम फिल्म इंडस्ट्री के लोग आपके साथ हैं। मैं फिल्म इंडस्ट्री का, मैं सफेद का, मैं बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ, शुक्रिया अदा करती हूँ। ऐसा बंदा मुझे कभी नहीं, मैंने जीवन में नहीं देखा। अरे हमसे दुआएं मांगने आते हैं, हमारे से पूछते थोड़ी हो कि कैसे खाते हो, कैसे जीते हो, कैसे रहते हो। हमसे कभी नहीं पूछा आपको खाना मिला या नहीं मिला, घर के बाहर मांगने के तो अरे चलना आगे चलना जाना, क्या मांगने आ जाते हो। हम आपसे बाबू जी क्या मांग लेते हैं, जिंदगी की एक भूख मांगते हैं कि हमें खाना मिल पाएगा, हमें कपड़ा मिल पाएगा, हम सामान्य जी पाएंगे, भारत से जुड़ पाएंगे, क्वालिटी हमें आएगी, हम कहीं जा सकते हैं, कहीं आ सकते हैं, जैसे आपको आज़ादी है, एक लड़की लड़की के कपड़े पहन सकती हूँ, मैं तो नहीं पहन सकता, मैं तो नहीं फैमिली में रह सकती एक लड़की के कपड़े पहन के, मैं तो नहीं जी सकती। बहुत कष्टदायक है, मैं सभी देशवासियों से कहती हूँ बहुत कष्टदायक है। संदीप सर बहुत हमारे लिए बहुत किया, संदीप सर का मैं गर्व, मैं उनका एहसान, उनकी चीज़ें, मैं ये हैं ये लोग हम कभी नहीं भूल पाएंगे। So beautiful, Sandeep sir, अब है और हमारे मीरा, समीर, ये लोगों ने जो किया है ना हमारे लिए बहुत किया है, बहुत प्रेरणादायक है, बहुत। मैं सारे देशवासियों से कहती हूँ इस सफ़ेद से और संदीप सर से और मीरा अब है और समीर से, सीखिए आप लोग, ये है मूवी, ये है फिल्म, ये है इंडस्ट्री सच्चाई। सामने फिल्म हम अधूरे हैं, हमें पूरा कर दीजिए, हम आपसे पूरा अपनी करने के लिए आपसे प्रेरणा, मैं आपसे लेना चाहती हूँ। बहुत दुख दुखी हूँ, मैं अधूरी हूँ, बहुत अधूरी हूँ, नहीं मिला कहीं छत, नहीं मिली कहीं जगह, एक सफ़ेद ही है कि जो हमको एक जगह दे सकते, एक छत दे सकते, और ऐसे क्वालिटी आएगी। सभी देशवासियों से कहते हैं इसको फॉलो करें, इसको देखें एक बार, देख के इससे प्रेरणा लें कि कैसे जीते हम, कैसे रहते मैं, कैसे चक्का हिजड़ा कहा जाता है, ये जीवन सच्चा ना मर जा रहा है, नहीं जीवन अब नहीं मिला था तो कभी नहीं मिला।